सबसे पहले कपड़े डाले, उसके हिसाब से मुझे साबुन डालना है। फिर मैं मशीन को बंद कर दूँगा। पावर का बटन ऑन करूँगा। ऑन करने के बाद जो वैरायटी कपड़ों की है, नॉर्मल में जो रोज़ के कपड़े होते हैं वो आते हैं, डीप क्लीन जो ज़्यादा मैले गंदे कपड़े होते हैं वो आते हैं, डेलिकेटेड कपड़े, गर्म कपड़े, ऊनी, साड़ी, सूट, सिंथेटिक कपड़े, ये डेलिकेटेड में आएंगे। क्विक वॉश में जो छोटे मोटे कपड़े होते हैं, बच्चों की चड्डी बनाने वगैरह वो आएंगे। तो मुझे जो भी ऑप्शन चाहिए होगा मैं वो सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद यहाँ से पानी का लेवल मैं सेलेक्ट करूँगा, कितना पानी उस कपड़ों में लगेगा, है ना। इस तरफ आएगा तो 20 लीटर, ब्लिंक करेगी लाइट तो 20 लीटर, स्टिल करेगी तो 29 लीटर, फिर ये आया 38 लीटर, जैसे ही करूँगा 46 लीटर। तो जो भी चाहिए वो पानी का लेवल सेलेक्ट करना। उसके बाद जो ना स्टार्ट करोगे तो मशीन स्टार्ट हो जाएगी। क्लियर? ठीक, क्लियर। चलो मैडम जी।